हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी यूट्यूब चैनल आपका हेल्थ गुरु में स्वागत है। दोस्तों, आज हम कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी की ट्रीटमेंट जानने वाले। दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं ऐसे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताने वाला हूँ कि जिनके जरिए आप घर बैठे ही बिना किसी खर्चे के, बिना किसी दवाई के और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी की ट्रीटमेंट कर सकते हो। दोस्तों, हम सबको पता होगा कि हमें कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी ठंडी की वजह से भी होती है और गर्मी की वजह से भी होती है। अगर हमारे शरीर में गर्मी ज़्यादा बढ़ गई है तो भी हमें सर्दी होती है, और अगर हमारे शरीर का टेम्परेचर यानी कि शरीर में कोल्डनेस बढ़ जाती है तो उनकी वजह से भी हमें सर्दी हो जाती है। तो यहाँ पर हमें दोनों अलग अलग रीजन में अलग अलग सिम्टम दिखते हैं और इनकी अलग अलग ट्रीटमेंट होती है। तो अगर आपको सर्दी यानी कि ठंडी लगने की वजह से सर्दी हुई है, कॉमन कोल्ड हुआ है, तो उनकी ट्रीटमेंट अलग तरीके से आपको करनी है, उनके सिम्टम भी आपको अलग दिखेंगे। और अगर आपका शरीर में गर्मी बढ़ने की वजह से आपको सर्दी हुई है तो उनकी ट्रीटमेंट भी अलग तरीके से होगी, उनके सिम्टम भी आप में अलग अलग दिखेंगे। तो दोस्तों, पहले हम जान लेते हैं किस तरीके से आपको डिफ्रेंशिएट करना है कि किस रीज़न की वजह से आपको कॉमन कोल्ड हुआ है। तो दोस्तों, अगर आपको कॉमन कोल्ड सर्दी ठंडी लगने की वजह से हुई है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होते हैं, जैसे कि नाक में से पानी बहना, सिर दर्द होना, नोज़ ब्लॉक हो जाते हैं, नाक हमारा बंद हो जाना, गले में खराश होना, कफ हो जाना। कफ में भी क्या होता है, स्पूटम निकलता है यानी कि लिक्विड फॉर्म में कफ निकलता है। फिर जॉइंट पेन होना, हमारे स्किन ड्राई हो जाती है और गले में ईचिंग जैसी फीलिंग आती है। तो इस तरीके से अलग अलग सिम्टम हमें अगर सर्दी ठंडी की वजह से हुआ है तो दिखने लगते हैं। इनके अलावा हमें फीवर भी आता है, दोनों टाइप में फीवर आता है। पर अगर सर्दी की ठंडी की वजह से हमें फीवर आ रहा है तो उसमें हमें साथ में ठंडी लगती है यानी कि चिलिंग फीलिंग आती है। तो इस तरीके से सिम्टम हमें दिखते हैं अगर हमारा कॉमन कोल्ड का रीज़न ठंडी है तो। पर अगर हमें कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी हमारे शरीर में गर्मी बढ़ने की वजह से हुआ है तो इनके सिम्टम कुछ इस तरीके से दिखता है। जो पहला सिम्टम होता है वह फीवर, जैसे वह पहले टाइप में भी दिखने लगता है, पर इसमें जो फीवर आता है उसमें आपको चिलिंग फीलिंग नहीं आती है यानी कि आपको ठंड नहीं लगती है। फिर आपको ज़्यादा प्यास लगती है, आपके शरीर में गर्मी लगती है, आपको पसीना छूटता है, आपको गले में खराश होती है, कफ होता है पर कफ में स्पुटम नहीं होता है, और आपके सिर दर्द होता है पर सिर दर्द बहुत ही ज़्यादा इंटेंस होता है और कोई आपका सिर दबा रहा है वैसी आपको फीलिंग होती है। तो दोस्तों, यह अलग अलग सिम्टम आपको दोनों टाइप में दिखेंगे अगर आपको कॉमन कोल्ड हुआ है तो। और दोस्तों, अगर कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी का रीज़न अगर ठंडी लगने की वजह से हुआ है तो उनका रीज़न अगर आपने कुछ ठंडा खा लिया है या तो फिर आप विंटर में बाहर घूमने गए हो और आपको ठंड लग गई है, तो ऐसे अलग अलग रीज़न हो सकते हैं। और अगर आपको गर्मी की वजह से हुआ है तो उनके रीज़न अगर आपने ज़्यादा एक्सेसिव एक्सरसाइज कर लिए, समर में आपको गर्मी लग गई है, लू लग गई है, तो उनकी वजह से भी आपको सर्दी हो सकती है। तो दोस्तों, ऐसे अलग अलग सिम्टम अलग अलग रीज़न से आप पता लगा सकते हो कि आपको सर्दी किस रीज़न की वजह से हुई है। यह रीज़न फाइंड आउट करने के बाद अभी आपको ट्रीटमेंट के बारे में सोचना है। दोनों टाइप की ट्रीटमेंट अलग अलग रहेगी, तो यहाँ पर हम दो अलग अलग वीडियो में दोनों टाइप के ट्रीटमेंट जानेंगे। तो दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं कॉमन कोल्ड की ट्रीटमेंट अगर आपको ठंडी लगने की वजह से कॉमन कोल्ड हुआ है तो। दोस्तों, यहाँ पर ऐसे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताऊंगा कि जिनके आपको लोकेशन कहाँ पर है, जिनको किस तरीके से आपको दबाना है, उनकी टेक्निक हम यहाँ पर जानेंगे। तो फिर जान लेते हैं। इसमें जो पहला पॉइंट है वह हमें हमारे हाथ पे मिलेगा, हाथ की जो ऊपर की सरफेस है वहाँ पर। इसके लिए आपको रिस्ट लाइन पहले फाइंड आउट करने लेंगे। रिस्ट लाइन फाइंड आउट करने के बाद जो थंब साइड का जो रिस्ट का एंड होता है, रिस्ट लाइन का एंड होता है,
वह एंड से 2 उंगली नीचे की ओर फोरआर्म पर आपको यह पॉइंट लोकेट कर लेना है। दोस्तों यह हो गया हमारा पहला पॉइंट। हमारे हाथ के ऊपर की साइड रिस्ट लाइन का जो थंब साइड का एंड है वह एंड से 2 उंगली नीचे। तो यह पॉइंट हमारा पहला पॉइंट। इनको आपको इस तरीके से गोल घुमाना है, क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज, फिर इनको 2 से 3 मिनट के लिए दबा के रखना है। फिर इनको पंपिंग करना है, यानी कि दबाना है छोड़ना है, दबाना है छोड़ना है। इनके बाद का जो दूसरा पॉइंट है वह भी हमें हाथ में ही मिलेगा। जो हमारी इंडेक्स फिंगर और हमारा जो थंब है उनके बीच का जो वेब स्पेस होता है वह वेब स्पेस हमारा दूसरा पॉइंट है। तो यह पॉइंट को हमें इस तरीके से अंगूठे से दबाना है। ऐसे पंपिंग कर सकते हो, गोल घुमाइए या तो फिर 2 से 3 मिनट के लिए इनको दबा के रखिए। इनको आसानी से अगर आपको ढूंढना है तो इस तरीके से आप फिस्ट बना दीजिए, थंब को ऊपर रख दीजिए। जो सबसे हाईएस्ट पॉइंट आपको मिलेगा वह हमारा एक्यूप्रेशर पॉइंट है, सेकंड एक्यूप्रेशर पॉइंट फॉर कॉमन कोल्ड। तो यह पॉइंट को हम इस तरीके से जीनी नाम का जो टूल होता है, डायग्नोस्टिक टूल, एक्यूप्रेशर टूल, इनसे भी आप दबा सकते हो या तो फिर थंब से भी दबा सकते हो जैसे हमने आगे बताया था। तो इस तरीके से आपको गोल घुमाना है एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 10 से तो 15 बार। फिर इनको दबाना है छोड़ना है, दबाना है छोड़ना है, पंपिंग करना है 10 से तो 15 बार। फिर इनको दबा के रखना है 2 से 3 मिनट के लिए। तो दोस्तों यह हो गया हमारा दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट फॉर कॉमन कोल्ड, अगर आपको ठंडी की वजह से हुआ है तो। इनके बाद का जो तीसरा पॉइंट है वह हमारे हेडेक के लिए, अगर आपको कॉमन कोल्ड के साथ हेडेक हुआ है तो इनके लिए यह पॉइंट है। इनके लिए आँख का जो बाहरी एंगल होता है वह एंगल से थोड़ा आपको बाहर जाना है, तो आपको एक उभरी हुई हड्डी मिलेगी। यह हड्डी से थोड़ा आप आगे जाओगे तो खड्डा मिलेगा, डिप्रेशन मिलेगा। तो यह हमारा थर्ड पॉइंट है। अगर आपको कॉमन कोल्ड के साथ हेडेक है तो यह पॉइंट बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देगा। तो इनको आपको दबा के रखना है 2 से 3 मिनट के लिए, दोनों साइड यह पॉइंट को दबाना है। फिर इनको आप गोल घुमाइए एक डायरेक्शन में, फिर उल्टी डायरेक्शन में। फिर इनको आप पंपिंग करिए, दबाइए छोड़िए 10 या तो 15 बार। तो इस तरीके से अगर आपको कॉमन कोल्ड के साथ हेडेक है तो यह पॉइंट बहुत ही अच्छा आपको इफेक्ट देगा। इनके बाद का जो चौथा पॉइंट है वह भी हमारे चेहरे पर ही मिलेगा। अगर आपका नाक बंद हो जाता है कॉमन कोल्ड के साथ तो यह पॉइंट बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देगा। तो इनके लिए हमारा जो नाक होता है इनको इनसे एग्जैक्ट बाजू पे आपको इस तरीके से पॉइंट पकड़ लेना है दोनों साइड। फिर इनको गोल घुमाना है 10 या तो 15 बार एक डायरेक्शन में, फिर उल्टी डायरेक्शन में। फिर इनको आप दबा के रख सकते हो 2 से 3 मिनट के लिए। फिर इनको आप पंपिंग कर सकते हो। तो इस तरीके से अगर आप करोगे तो आपका जो नाक बंद हो गया तो तुरंत आपका नाक खुल जाएगा। तो यह पॉइंट बहुत ही इफेक्टिव पॉइंट है। इनके साथ आप कोई हर्ब्स भी लगा सकते हो। इनके बाद का जो फिफ्थ पॉइंट है वह हमारे पैर में मिलेगा। पैर की जो अंदर की साइड होती है, बिग टो के साइड, वहाँ पर इस तरीके से उभरी हुई हड्डी मिलेगी, प्रोमिनेंट हड्डी होती है। इनका आपको हाईएस्ट पॉइंट टिप नोट कर लेना है। फिर जो हमारा काफ का मसल का टेंडन होता है उनका पॉइंट, तो यह दोनों पॉइंट के बीच वाला जो यह हमने मार्क किया हुआ है वह पॉइंट हमें पहले मार्क कर लेना है, 2 पॉइंट के बीच वाला पॉइंट। इनके बाद यह पॉइंट से आपको 3 उंगली ऊपर जाना है, एग्जैक्ट ऊपर। तो यहाँ पर आपको हमारा फिफ्थ एक्यूप्रेशर पॉइंट फॉर कॉमन कोल्ड ड्यू टू कोल्ड यह आपको मिलेगा। इनको भी इस तरीके से आपको गोल घुमाना है एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 10 या तो 15 बार। फिर इनको पंपिंग करना है 10 या तो 15 बार। फिर इनको अच्छी तरीके से दबा के रखना है 2 से 3 मिनट के लिए। तो यह होगा हमारा फिफ्थ पॉइंट। तो फिर से जान लेते हैं, हमारे जो फूट की अंदर की सरफेस होती है बिग टो के साइड, वहाँ पर उभरी हुई हड्डी मिलती है। यह उभरी हुई हड्डी और हमारा काफ टेंडन, यह बीच वाला जो मिडल पॉइंट से आपको 3 उंगली ऊपर जाना है। तो हमारा फिफ्थ एक्यूप्रेशर पॉइंट फॉर कोल्ड कॉमन कोल्ड मिल जाएगा। इनके बाद का जो सिक्स्थ पॉइंट है वह हमारे हेड के पीछे मिलेगा। इनके लिए आपको जो हमारे हेयरलाइन होती है इनसे 2 या तो 3 फिंगर आपको ऊपर जाना है। तो यहाँ पर आपको स्कल की हड्डी मिलेगी। यह हड्डी से थोड़ा आप नीचे जाओगे तो वहाँ पर खड्डा होगा, डिप्रेशन मिलेगा। तो यह हमारा सिक्स्थ एक्यूप्रेशर पॉइंट है। यह दोस्तों हमारे में जो विंड का प्रभाव पड़ा हुआ है, यानी कि अगर ठंडी हवा लगी है तो इसमें यह पॉइंट बहुत ही इफेक्ट देता है। इसलिए यह पॉइंट को भी आपको गोल घुमाना है।
फिर इनको पंपिंग करना है, दबाना है, छोड़ना है, दबाना छोड़ना है, फिर इनको दबा के रखना है 2 से 3 मिनट के लिए। इनके बाद का जो 7th एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह हमारा जो यह पॉइंट है, यह पॉइंट से 2 या 3 उंगली बाजू पे दोनों साइड पर हमें मिलेगा। हमारी हेयर लाइन से 2 या 3 उंगली ऊपर हमारा जो आगे वाला पॉइंट मिलेगा। यह पॉइंट से आपको 2 या 3 उंगली बाजू पे जाना है, तो वहाँ पर आपको हमारा 7th एक्यूप्रेशर पॉइंट फॉर कॉमन कोल्ड ड्यू टू कोल्ड, ठंडी की वजह से अगर आपको सर्दी लग गई है तो यह पॉइंट बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपको यह 7 पॉइंट दबाना है। अगर आपको ठंडी की वजह से सर्दी लग गई है तो यह पॉइंट बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट्स देगा। तो दोस्तों आशा रखता हूँ कि आपको मेरी यह इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को फ़ायदा मिल पाए। ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।